त्यौहार पूरा हो गया है और फिर से लौट जाएंगे परिंदे वापस उन्हीं शहरों की तरफ जहाँ से मोहलत लेकर वो चले आए थे घर की आंगन की ओर। फिर मन में टिस रह जाएगी कि काश थोड़ा सा वक्त और मिल जाता तो वो घर को जरा सा और महसूस कर पाते हैं, क्योंकि उनका घरों में आना अब घर के बच्चों की तरह नहीं, मेहमानों की तरह हो जाता है। वो पल भी कितना अजीब होता है ना, जब हम उन्हीं यादों को समेटे घर को बाय करके चले जाते हैं। अब क्या करें, वापस आ ही गए तो 2-4 दिन मन नहीं लगेगा, फिर इसी शहर में उन यादों को समेटे रातें कट जाएंगी और वापस से सब कुछ वैसे ही हो जाएगा। कभी तो है याद मेरी आए, पलकों से जुल्फ हटा लेना। क्या आपके भी साथ ऐसा हुआ है तो प्लीज़ कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। वीडियो अच्छा लगा है तो वीडियो को प्लीज़ लाइक करिएगा, चैनल पे नया है तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।